ટીમ દોડી આવી હતી સદભાગ્યે કોઈ જાનહાની થવા પામી નહોતી અંકલેશ્વર જીઆરડીસીમાં ફરી એકવાર આગનો બનાવ સામે આવ્યો છે જીઆરડીસીમાં આવેલ મુક્તિ ચોકડી પાસે ફિનોલ પ્લસ કેમિકલ કંપનીમાં આજ રોજ બપોરના સમયે એકાએક આગ ફાટી નીકળી હતી જોતજોતામાં આગે વિકરાળ સ્વરૂપ ધારણ કરતા ધુમાડાના ગોટે ગોટા દૂર સુધી નજરે પડ્યા હતા ઘટનાની ગંભીરતા સમજી જીઆરડીસી પોલીસે કંપની તરફ જતો માર્ગ કોર્ડન કરી દેવામાં આવ્યો હતો આ તરફ તમામ કામદારો સમક્ષ સૂચકતા વાપરી બહાર નીકળી જતા તેમનો આબાદ બચાવ થયો હતો અંકલેશ્વર ડીપીએફસી ફાયર વિભાગ અંકલેશ્વર નગરપાલિકા મળી છ જેટલા ફાયર ફાઈટર ઘટના સ્થળે પહોંચ્યા હતા અને આગ પર કાબૂ મેળવવાનો પ્રયત્ન હાથ ધર્યા હતા આગના બનાવના કોઈ પણ જાનહાની થઈ નથી રાસાયણિક પ્રક્રિયા દરમિયાન કંપની કંપનીમાં આગ ફાટી નીકળી હોવાની

कि ऐसा ऐसा घटना यहाँ घट चुका है वो डेढ़ घंटे तक एसिड में पड़े रहे न कंपनी ने किसी एम्बुलेंस न किसी सर, सरकारी कर्मचारी नियर बाई पुलिस स्टेशन न कोई इनके पास पीपीज है हम यहाँ आए हम खुद बीस मिनट तक जैसे तैसे घूमने के बाद अंदर अपनी जान को जोखिम में डाल के मुंह पर रुमाल बांध के अंदर गए और उन्हें अपनी गाड़ी में ले जाके हॉस्पिटल पद्म सिद्धा में एडमिट कराया जहां पे डॉक्टर ने न पुलिस को जानकारी दी न किसी और मीडिया को जानकारी दी न लोकल कोई मीडिया यहाँ पे आई कवरेज करने के लिए उनके ओनर मोहन पॉलिसेफ के संदीप अग्रवाल जी दो ढाई तीन बजे के आसपास आए और परिवार को आश्वासन दिया कि आपके पापा जैसे थे वैसे ही होकर वापस आएंगे हम तब तक पूरा आपका खर्चा आपके घर का खर्चा हम लिखित में देते हैं उन्होंने हमें लिखित में दिया बीच में हालत खराब होने की वजह से दो दिन बाद हम उन्हें किरण हॉस्पिटल में ले गए जहां तक किरण में जान का जोखिम बता के हमको मुंबई नेशनल बर्न सेंटर छब्बीस अप्रैल को भेजा गया वहां पर कंटिन्यू बत्तीस दिन ट्रीटमेंट चलने के बाद उनकी सत्ताईस तारीख को दुखद निधन हो गया लेकिन कंपनी की तरफ से ना कोई कंपनी का एम्प्लॉय आया ना कंपनी की तरफ से कोई सहाय आया न कोई गवर्नमेंट ऑफिसर की तरफ से हमें अभी तक हेल्प आया न कोई मीडिया ने ये बात को पैतालीस दिन हो गया न किसी ने कवर किया ये मौत का धंधा चल रहा है यहाँ पे न कोई इसमें देखने के काबिल है न जीपीसीपी का कोई रोक है इन्होंने न जाने कितने हजार लीटर एसिड उस दिन यहाँ गटर में गिराया और आप देख सकते हैं यहाँ पे रिएक्टर ये सब भारी भारी रिएक्टर उस दिन यहाँ पे गिरा जिस वजह से ये हुआ अगर वो डेढ़ घंटे वो पहले ही हॉस्पिटल पहुंच जाते तो आज हमें ये दिन नहीं देखना पड़ता हमें सरकार पे पूरा भरोसा है कि सरकार हमारी मदद करेगी सरकार एफआईआर करेगी और उसे जेल भिजवाएगी